एक दिन एक बूढ़े बाबा बाजार से धनिया खरीदकर रेगिस्तान के रास्ते घर लौट रहे थे। चलते चलते उनकी थैली से धनिये का एक बीज रेत में गिर गया। रात को अचानक हल्की बारिश हुई। रेत को नमी मिली और कुछ दिनों में वहां से एक नन्हा सा पौधा उगाया। तेज धूप में पौधा मुरझाने लगा। तभी एक नन्ही चिड़िया रोज उड़कर आती और पास के तालाब से चोंच में पानी भरकर पौधे की जड़ों में डाल देती। महीनों बाद पौधा घना और हरा भरा हो गया। चिड़िया ने उसी पौधे में अपना घोंसला बना लिया। लेकिन एक दिन अचानक आंधी तूफान आया, पौधा टूट गया और घोंसला गिर गया। चिड़िया रोने लगी। रेगिस्तान फिर से सूना हो गया और किसी ने भी लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।